नमस्कार दोस्तों, माई सेल्फ अशोक यादव और मैं स्लीपियस वेलनेस का एक डायरेक्ट सेलर हूँ। और आज एक जगह हमने अपना प्रोडक्ट चलाया था और काफ़ी बेहतरीन ज़बरदस्त रिज़ल्ट मिला हुआ है, तो मैं इन्हीं से कुछ जानना चाहेंगे। वैसे सर, आपको क्या तकलीफ़ थी? खांसी आ रही थी सर। अच्छा, कितने दिनों से? लगभग 1 महीना तक। अच्छा, इसका इलाज कहीं करवा रहे थे? नहीं करवा रहे थे, कराए थे 1 हफ्ता तक कराए थे डॉक्टर साहब के पास हरदासपुर, नहीं आराम हुआ था। और आपके गांव का नाम क्या पड़ेगा, पूरा पता? ग्राम मोहनपुर, पोस्ट गोकुल, जिला गाजीपुर। अच्छा, मोहनपुर से। जी सर। जी सर, देखिए सर, ये ग्राम मोहनपुर और सराय गोकुल में एक बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट मिला हुआ है। तो सर, आप हमारी संस्था का दवा इस्तेमाल कर रहे हैं इस समय? जी सर। वो कहाँ है दवा? तो सर, कितने दिन हो गए हैं दवा लेते हुए आपको? करीब हफ्ता भर। अच्छा, और आराम है आपको हमारी दवा से? जी सर। कितना आराम है? बहुत। जो चला रहे थे दवा वो नहीं परहेज हुआ, 2 दिन में परहेज कर दिया हमको दवा। अच्छा, मात्र 2 दिन में रिजल्ट दे दिया? 2 दिन में। अब खांसी आती है आपको? नहीं आती है। देखिए सर, दोस्तों, ये हमारी संस्था का बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है और आप लोग भी आयुर्वेद को इस्तेमाल करिए। सर देखिए, अंग्रेजी दवाएं काम नहीं कर रही हैं और आप लोग भी इस चीज़ को अपनाइए।